everyone. Today we have with us Mr. Chinmay. He is from computer science and engineering, and he got placed in Microsoft, and he was an intern at Amazon and also got PPO. So let's welcome Mr. Chinmay. Hello sir. Thank you. Firstly, tell us about yourself. I am from CSE for final year, and finally I got on campus placement at Microsoft, and I interned at Amazon. So I got PPO from there, and I am basically from Madhya Pradesh. Okay sir, you had an internship with Amazon. So how did you manage to get there? Actually from second year itself, I started doing computer coding. So my interest was in computer coding from second year itself. So I started doing coding in various platforms like HackerEarth, HackerRank, CodeShip and CodeForces. So from there I started developing interest in coding. And I saw that Amazon also has problem solving skills in their internship. So I would like to go in a company which like problem solving skills. So I prepared for Amazon and I did these problem solving skill questions only. So and internship also they asked me these questions only. So by this I get to into the Amazon. Okay sir. During internship, what was the routine for the work and all things there? Actually in Amazon there was no fixed routine. Okay. You can go into the company at any time and you can work for any amount of time you want to work there. And it was a chill nature, but yeah, the work pressure was good, means high in terms of intern, because you have to completely deliver the work in short amount of time, 2 months. Okay sir, have you got any project there? Yeah, I've got the project in my first week only. Yes sir. So you also placed in Microsoft. Yeah. So tell us about the company, what actually it does. Microsoft, as we all know, is the company who made operating system, and now it is developing its branches in various fields like cloud technology, and it is also developing under the leadership of Satya Nadella, a great. It is evolving, doing machine learning and try to do various things with machine learning. So these are the things Microsoft is currently going into. So during placement, what was the procedure followed by the Microsoft for the selection of the student? The first round was online coding test. In that we were given 3 online coding questions. The time was about 90 minutes in which we had to solve 3 coding questions. After that the company shortlisted the students based on that. Then the almost 1 day after, the interviews came in our campus. So after following that, they took pen and paper test. Then we were given one question and we were given 30 minutes and we have to write a code for that. And after that, the company again shortlisted my most number of people. Then two technical and one HR interview was happened. So these were the food results. So sir, during your first year, we all enjoy a lot in first year. So what was the memorable days or moment for you in first year? In first year, any kind of birthdays which take place in DS, okay. We love that. Okay. By eating good kind of food and cake lagana dusre ke muh pe. So have you gone for any trip outside this campus or Jalandhar? Any trip? No, I didn't went. But in third year mein, I take part in SHS for India Hackathon. Yes, so we were team of 6 members. So I went with my team to Nagpur. So yes, that was only my trip. Jo tour ki keh sakte hain, baaki to main gaya nahi wahan se. So sir, what was the full procedure in during interview of Amazon? In Amazon, see Amazon mein bhi sabse pehle un logon ne humko 90 minutes diye the. Yes, so 90 minutes mein humko 2 coding questions solve karne the aur 15 MCQ the. So we did it, and उसमें से उन लोगों ने हमको shortlist करा था. ये about कुछ सुबह हो रहा 10 AM के about, और इसका उसमें भी फिर मेरा Amazon में ये हुआ था कि मैंने MCQ बहुत कम solve करे थे, coding question पूरे कर दिए थे. So I was thinking कि मेरा selection नहीं होगा. So I called at my home and told them that मम्मी आप चिंता मत करो, दूसरी company से बहुत आती है, तो मेरा Amazon में तो नहीं होगा, मैं किसी और के लिए prepare करता हूँ.
So they said, अरे हो जाएगा तेरा कोई बात नहीं. मैंने बोला अरे नहीं होगा. So the result came about 5 PM के about result आया था. और फिर मेरा मतलब उसमें नेम आ गए थे, तो मेरे को बड़ा बस मेरे को अपना फर्स्ट राउंड क्लियर करने का टेंशन था. उसके बाद मेरे को इंटरव्यू में नर्वसनेस नहीं हुई थी. सो ये हो गया हमारा ऑनलाइन पहला राउंड. उसके बाद हमारे दो टेक्निकल राउंड हुए थे. दोनों टेक्निकल राउंड सबसे पहले इंटर्न्स को और फुल टाइम एम्प्लॉय को एमरजेंसी साथ में लेने आई थी. तो पहले फुल टाइम एम्प्लॉयज़ का इंटरव्यू चला था. तो उनका इंटरव्यू होते होते लगभग उनने रात के 10 to 11 बजा दिए थे. और फिर हमारी गर्ल्स का इंटरव्यू हुआ था इंटर्नशिप प्रोसेस के लिए. तो उनका होते होते रात को 1 या 2 बज गए थे. तो हमारा इंटरव्यू हुआ था लगभग मतलब सुबह के 5 बजे इंटरव्यू हुआ था हमारा. सो इट वॉज वेरी टेंस इंटरव्यू, बट द इंटरव्यूअर वॉज वेरी चिल्ड. एज मैंने तुमको बताया कि वो आराम से बिल्कुल आपको क्वेश्चन देते, पूरा टाइम देते, आपको जितना सोचना हो सोचो आराम से, उनका भी प्रोसेस एक्सप्लेन करते रहो. सो आई वॉज गिवन 2 क्वेश्चंस इन ईच राउंड एंड आई वॉज एबल टू सॉल्व दैट. सो 5 AM के अबाउट मेरा ये हुआ था. और फिर तो नींद तो आनी नहीं थी. तो फिर रूम में जाके मूवी देखी थी. ओके. मूवी जाके फिर क्लास थी, तो क्लास चले गए. क्लास चले गए. फिर अबाउट 9 to 10 AM रिजल्ट आ गया था. सो आई वॉज ऑन द लिस्ट. लाई तो कर नहीं सकते. इंटरव्यूअर इतने सारे इंटरव्यू लेके आते हैं, तो उनको वो झूठ तो पकड़ा जाता है. बट देयर वॉज वन इंसिडेंट दैट ही आस्क्ड मी वन क्वेश्चन एंड आई नो इट्स ऑप्टिमम अप्रोच इन वेरी शॉर्ट अमाउंट ऑफ टाइम, बट मैंने उसको वो नहीं बताया. इंटरव्यू में क्या होता है, अगर वो आपसे कोई क्वेश्चन पूछे तो वो एक्सपेक्ट करता है कि आप उसको 2-3 अप्रोच बताओ. तो सबसे पहले उसने मुझसे क्वेश्चन पूछा, मैंने थोड़ा सोचा, मैंने उसको बिल्कुल सिंपल अप्रोच पहले बताया, एक अप्रोच बताया. फिर उसने बोला आप और कुछ सोच सकते हो. फिर मैंने उसको थोड़ा और सोचा, मीन्स आई नो एवरी अप्रोच. तो थोड़ा और सोचा 2-3 मिनट. फिर मैंने उसको एक और अप्रोच बताया, बट उसको बिल्कुल सही वाली अप्रोच चाहिए थी. तो उसने बोला क्या आप और सोच सकते हो. मैंने फिर भी उसको सही वाली अप्रोच नहीं बताई, उसको थर्ड अप्रोच बताई. फिर सर तो वो भी सोच रहा था कि यार ये तो अप्रोच ही बताया जा रहा है, वो वाली अप्रोच नहीं बता रहा है. फिर उसने कम्प्लीटली बोला ओके गुड, फिर आप और कुछ सोच सकते हो. फिर आई टुक मैंने उसे बोल दिया थोड़ा कि अब मेरे को सोचना पड़ेगा इसमें. तो फिर मैं सोचने लगा. ही वेंट आउट ऑफ द रूम, देन आई रोट माई कोड. और फिर आई टोल्ड द अप्रोच. सो आई टोल्ड 4 अप्रोचेस फॉर द पर्टिकुलर क्वेश्चन. से हमारे इधर यहाँ कॉलेज में टेक्निकल फेस्ट होते हैं और कल्चरल फेस्ट भी होते हैं, तो आप किस तरह इंजॉय करते थे इस फेस्ट ड्यूरिंग फेस्ट? फेस्ट में तो बढ़िया स्टॉल्स वगैरह लगी रहती है. स्टॉल्स तो फ्रेंड्स से रूम करना और रात में डांस करना. तो आप पार्टिसिपेट करते थे सारे जितने भी इवेंट्स होते थे यहाँ पे? फर्स्ट ईयर में करा है, बाकी तो फिर किया नहीं है. फर्स्ट ईयर में जब मैंने पार्टिसिपेट किया था तो एक केमी हंट होता था केमिकल डिपार्टमेंट की तरफ से. तो उसमें हमने प्राइज मनी भी जीता था. इट वॉज माई फर्स्ट प्राइज मनी इन कभी भी मिला के. उसमें करना क्या था केमी हंट में? केमी हंट में हमको ये था कि सबसे पहले तो उन्होंने कुछ ऑनलाइन कुछ MCQ टाइप क्वेश्चन थे, तो हमने वो सॉल्व कर दिए थे. फिर सेकेंड था उन्होंने कैंपस में कुछ कुछ जगह चीज़ें छुपा के रखी थी, तो हमको वो ढूंढना था. वहाँ से फिर चिट मिलती थी नेक्स्ट जगह का क्लू. तो हम 3 मेंबर्स की टीम थी. फिर हमने वो राउंड भी हमारा हो गया था. लास्ट राउंड था केमिकल डिपार्टमेंट में, उन्होंने हमको कुछ केमिकल्स दिए थे, बोला था आपसे आपको इनसे कुछ बनाना है. तो विद द हेल्प ऑफ यूट्यूब वी मेड अ स्मॉल क्रैकर. वी वर एबल टू मेड इट. मेरे को भी नहीं पता चला कैसे बन गया वो, बस यूट्यूब की वजह से बन गया वो. सो हमने फर्स्ट प्राइज को ग्रैब किया था 3,500 रुपीज़. सर सो टेल अस अबाउट माइक्रोसॉफ्ट होल प्रोसीजर ऑफ सिलेक्शन ऑफ बाय माइक्रोसॉफ्ट. सी माइक्रोसॉफ्ट हमारे कैंपस में आई 3 अगस्त को. सो पहले उनका कोडिंग राउंड था. इन दैट 3 क्वेश्चन उन्होंने हमको दिए थे, वो हमको 90 मिनट से सॉल्व करने थे. सो मुझसे 3 क्वेश्चन नहीं हुए थे, मुझसे 2 क्वेश्चन हुए थे, पर 2 कम्प्लीटली करेक्ट हुए थे. सो बहुत सारे लोग थे, 3 क्वेश्चन हो गए थे. सो मेरे को पता चल गया था कि मेरा नहीं होगा सिलेक्शन. सो अगेन आई टोल्ड इन माई होम दैट मेरा सिलेक्शन नहीं होगा. बट मेरे घर वाले फिर से बोलते हैं कि तू हमेशा ऐसे ही बोलता है, अमेजोन में भी तू बोल रहा था तेरा नहीं होगा सिलेक्शन, तेरा हो गया, और इसमें भी तू ऐसे बोल रहा है हो जाएगा तेरा. मैंने बोला अरे मम्मी नहीं होगा, इसमें भी मैंने मतलब क्वेश्चन नहीं हुए मुझसे, बाकी सबके हो गए. पर वो बोले जा रहे थे कि तेरा हो जाएगा. सो आई इग्नोर दैम. और फिर कंपनी आने वाली थी ऑरिकल नेक्स्ट 8 को. सो आई स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर ऑरिकल. आई मतलब मैंने माइक्रोसॉफ्ट पूरा छोड़ दिया था. तो 4 भी छोड़ दिया, 3 भी प्रिपरेशन नहीं करी. और 5 को फिर मैं अपना पहली बार रिज्यूमे बना रहा था कि
क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट में पूरा ब्लैंक आके बैठा था। 2 मंथ्स मैंने अपना अमेजन में इंटर्नशिप करी थी, तो मेरी प्लेसमेंट्स की भी कोई तैयारी नहीं थी क्योंकि मैंने अमेजन में पूरा अपना डिलीवर किया था और उसमें मेरे को पूरा बिल्कुल टाइम नहीं मिला था प्लेसमेंट्स का। सो यहाँ पर मैं बिल्कुल लगभग ब्लैंक आके बैठा था, थोड़ा बहुत ही मैंने पहले का पढ़ा हुआ था। सो डेटा स्ट्रक्चर मुझे काम आया इसलिए जो मैंने पहले का पढ़ा हुआ था। अब जब मैं 5 को अपना रिज्यूम बना रहा था, मैंने ओरेकल के रिज्यूम बनाना स्टार्ट किया। सो अबाउट 3 to 4 PM में माइक्रोसॉफ्ट का रिजल्ट आ गया एंड आई वाज सेलेक्टेड इन दैट। सो आई आल्सो वाज अमेज्ड दैट आई वाज सेलेक्टेड एंड हैप्पी आल्सो। सो आई फर्स्ट टोल्ड एट माय होम, दे वर आल्सो हैप्पी दैट मैं हमने तो कहा था उससे तू ऐसे ही बोलता है तो मैंने बोला चलो ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट इंटरव्यू स्टार्ट हुआ, तो इंटरव्यू बिल्कुल स्टार्ट 7 AM उन्होंने हमको बुला लिया था, इंटरव्यूज भी आ गए थे। सो दे उन्होंने हमको सबको कलेक्ट किया, एक क्लासरूम में बिठाया और एक कोडिंग क्वेश्चन दिया, 30 मिनट सॉल्व करने के लिए थे, पेन पेपर कोडिंग टेस्ट था। तो उसमें हमको पूरा कोड लिखना था, अपनी अप्रोच लिखनी थी, टाइम और स्पेस कॉम्प्लेक्सिटी लिख के उनको देनी थी। सो 30 मिनट में उन्होंने कलेक्ट किया, आंसर चेक किए, उन्होंने 23 बच्चे शॉर्टलिस्ट किए। फिर उसके बाद हमारा फिर टेस्ट स्टार्ट हुए 2 PM से। तो 2 PM से हमेशा गर्ल्स के पहले टेस्ट होते हैं ताकि इनको रात में रुकना ना पड़े। सो सारी गर्ल्स का होते मतलब निकल गया, मेरा बहुत लेट आया, पहला राउंड मेरा कम से कम 8 PM के अबाउट आया होगा। सो तब तक तो बहुत टेंस हो जाते हो आप कि बहुत सारे लोग आ रहे हैं, वो नए क्वेश्चन बता रहे हैं और आपने इंटरव्यू मतलब प्रिपरेशन भी नहीं करी ज़्यादा इंटरव्यू की। सो आई वॉज वेरी टेंस दैट अलग अलग टाइप के क्वेश्चन पूछ रहे थे। बट द प्रोजेक्ट विच आई डिड इन माई इंटर्नशिप एट अमेज़न रियली हेल्प्ड मी अ लॉट। सो जब मेरा स्टार्ट हुआ इंटरव्यू, सो ही सॉ माय रिज्यूमे एंड मैंने मेंशन किया था अमेज़न में मैंने प्रोजेक्ट किया है। सो ही आस्क्ड मी द प्रोजेक्ट विच आई डिड एट अमेज़न और मैंने जो प्रोजेक्ट अमेज़न में किया था वो मैंने काफ़ी अच्छे से किया था। सो मैंने उसको सारा कुछ उसको बताया एंड वो अमेज़न में जाके मुझे काफ़ी कुछ सीखने को भी मिला, मीन्स फ्रॉम एवरीथिंग फ्रॉम मीन्स अभी तक तो मैंने कोई अच्छा प्रोजेक्ट भी नहीं किया था। तो पूरे डेवलपिंग स्किल्स से लेकर वेरिएबल्स को सही नाम देना बिल्कुल और मतलब आप ये कह सकते हैं कि डिज़ाइन स्कीम सब कुछ वहाँ मुझे सीखने को मिला। तो ये सब वो मुझसे एक्सपेक्ट कर रहा था एंड अमेज़न में जो मेरा प्रोजेक्ट हुआ है वो रियल टाइम प्रोडक्शन में गया हुआ है। सो उसका एक अच्छा इम्पैक्ट भी है। सो वो कम से कम उसकी वजह से एस्टिमेटेड है कि $8,000 to $10,000 पर मंथ उससे हमारे सेव होंगे अमेज़न में। सो मनी फैक्टर से भी थोड़ा वो इन्फ्लुएंस हुआ था। सो इस तरह से मेरा प्रोजेक्ट का डिस्क्रिप्शन ही बहुत देर तक गया था और मैंने सारा कुछ उसको माइनर डिटेल में एक्सप्लेन किया था कि मैंने क्यों चीज़ यूज़ करी है और कैसे करी है। सी इंटरव्यूअर अगर आपसे कुछ पूछता है तो आपसे ये एक्सप्लेन नहीं करता कि आपने कुछ यूज़ करा तो ब्लाइंडली यूज़ करा है, आपको उसको बताना पड़ेगा मैंने यूज़ करी क्योंकि मैंने इसमें ये एडवांटेज मुझे लगा था। सो उससे वो फिर थोड़ा खुश भी होता है कि हाँ इसने ब्लाइंडली किसी चीज़ का यूज़ नहीं किया है। सो ही वॉज हैप्पी विद माई प्रोजेक्ट। देन ही अगेन गेम यू मेरे क्वेश्चन विच आई मतलब वो मैंने फिर सॉल्व कर दिया था। ये मेरा फर्स्ट राउंड था। फिर सेकेंड राउंड मेरा अगेन स्टार्ट हुआ थोड़ी देर से। सेकेंड राउंड में भी फिर उन्होंने मुझे पजल्स और कोडिंग क्वेश्चन से पूछे थे। लकीली वो उन्होंने मुझे अलग से जो क्वेश्चन पूछे थे थ्योरेटिकल टाइप के वो नहीं पूछे एंड आई वॉज लकी इन दैट क्योंकि वही मैंने प्लेसमेंट की तैयारी करी नहीं तो ज़्यादा थ्योरेटिकल नॉलेज मुझे प्रिपेयर नहीं था मेरा। सो सेकेंड राउंड ऑल्सो आई पास एंड देन द HR राउंड वॉज मोस्टली फॉर्मेलिटी बिकॉज जिसका भी HR राउंड हुआ था सब सेलेक्ट हो गए थे। सो 8 to 9 PM के अबाउट फिर हमारा HR राउंड हुआ, रिजल्ट भी आ गया था एंड आई वॉज ऑन द लिस्ट। सो अगेन इट वॉज अ ग्रेट एक्सपीरियंस। सो फिर घर में बने तब सुबह से फ़ोन नहीं किया था तो फिर बाद में सबसे पहले कॉल करके बताया था। सर ड्यूरिंग सिलेक्शन डज CG मैटर्स? CG बस आई थिंक शॉर्टलिस्ट के टाइम काम आती है बिकॉज कंपनी मिनिमम 7 तो प्रेफर करती है बहुत सारी, कुछ कुछ होती है 6 भी देती है मिनिमम CG, बट यू शुड हैव मिनिमम CG ऑफ 7 अदरवाइज आप कंपनी के स्टार्ट बैठ ही नहीं पाते हो। तो इट वॉज पेनफुल एक्सपीरियंस। सो कम से कम आप अगर आपको अच्छे से रहना है तो 7.5 तक रख लो तो सही रहेगा। तो सर आपकी हॉबीज क्या क्या है, जैसे लाइक गेम्स हो गए, आउटडोर गेम्स हो गए, इंडोर गेम्स हो गए? या मेरे को बैडमिंटन पसंद है। ओके बैडमिंटन। सो अभी भी मैंने खेलना भी स्टार्ट किया बैडमिंटन। सो और PC गेम्स? PC गेम्स तो कम ही पसंद है, मूवीज देखना मुझे पसंद है। मूवीज देखना पसंद है। सर आप हायर स्टडीज के लिए प्लान कर रहे हैं? अभी तो मैंने सोचा नहीं है कुछ, अभी तो बस यही मेरा वो है कि पहले कंपनी में जाऊँगा, वहाँ पे
कैसा फॉलो होता है रूटीन, कि क्या चीज़ कुछ चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, तो वो मैं ऑब्जर्व करूँगा। एंड आफ्टरवर्ड्स फिर अभी मैंने ये भी नहीं सोचा MBA करना है कि MTech करना है, MS करना है। सो इफ अगर मेरा अगर MS का प्लान हुआ तो आई वुड लाइक टू डू स्पेशलाइजेशन इन मशीन लर्निंग। इट इज़ अ गुड ट्रेंडिंग टॉपिक नाउडेज। देयर आर मेनी क्लब्स इन NITJ। सो आपने कोई क्लब ज्वाइन किया था ड्यूरिंग सेकेंड ईयर और फर्स्ट ईयर? इन सेकेंड ईयर सी मेरा प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स में ही रहता है, तो CAC में एक ओपन की सोसाइटी है, सो वो टेक्निटिव पे फंक्शंस करवाती है जो भी मतलब CAC डिपार्टमेंट से रिलेटेड होते हैं। सो अभी मैं उसका एडमिन हूँ और उस पर हम लोग कोडिंग क्वेश्चंस मतलब कोडिंग प्रॉब्लम्स करवाते हैं। व्हाट यू प्रिफर, BMW और वेंज? आई प्रिफर ऑडी। व्हाट वाज द हैप्पीएस्ट मोमेंट इन एंटायर कॉलेज लाइफ? स्मॉल स्मॉल मोमेंट्स यहाँ पे बहुत हैप्पी होते हैं। बर्थडे पे बहुत हमेशा हैंग आउट विद फ्रेंड्स इज ऑलवेज अ ग्रेट एक्सपीरियंस। हाउ डू यू लाइक द हॉस्टल फूड? हॉस्टल फूड तो बड़ा मतलब मेरा MP में घर है तो बहुत बार वहाँ जाने की इच्छा होती है हॉस्टल फूड के कारण। व्हाट बंक और इग्नोर इट? ऑलवेज सपोर्टिव। यू आर ऑलवेज सपोर्टिव। ओके सर, व्हाट आर द फ्यूचर प्लान्स इन हैदराबाद? बस है अभी तो चिल लाइफ है, वहाँ पर भी चिल ही करना है, आराम से काम करते रहना है। सो you watch the series English series? So which series do you like most? Prison Break I like, okay. Arrow and in second game series second game is good. 3 success month to your juniors. Have a chill life, deal things with cool nature. Yes, and be passionate about anything which you do. Tell us about movie club in NITJ. What do you think about this? Yeah, it is wonderful. जब मैं third year में था, so I saw Chit Chat with Anshul Guru ma'am, जो NITJ movie club ने बनाया था, वो काफी अच्छा था. So मैं बस उसको तब देख रहा था, उसमें बहुत सारी useful information मुझे पता लगी. But I never thought that next year I will be sitting here. So it is my privilege to be sitting here. Okay, sir, thank you for coming and having good time with you. Thanks for watching and like, share, comment, and please subscribe also.